हेलो एवरीवन। तो दोबारा से आपके लिए फिर एक वीडियो लेके हाजिर हूँ और वही आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू दोनों एक साथ करेंगे। ये हमारे पास जो है JBL Flip 3 का न्यू बॉक्स है। हमने इसको अमेज़ोन से परचेज किया था और भाई जो एक्स्ट्रा रैपर है वो हमने पहले से ही हटा दिया ताकि वीडियो में ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। तो अमेज़ोन से भाई परचेज़ किया है। कितने का ये मेरे को पड़ा, कितना क्या कुछ इसका प्राइस रहा और भाई इसकी क्वालिटी कैसी है और क्वांटिटी कैसी है, प्रोडक्ट कैसा है, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। तो भाई वीडियो के अंदर शुरू से लेके आखिरी तक बने रहिएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। तो भाई ये कुछ इसका ऐसा बॉक्स है। यहाँ पर ये सील होती है। जब प्रोडक्ट मेरे को मिला था तो मैंने इसको बाय हैंड चेक किया था, तो इसके लिए मैंने सबसे पहले इसको रिमूव कर दिया था। तो अभी इसके अंदर देखते हैं कि भाई क्या कुछ हमें मिलता है। तो ये ऐसे भाई बाहर निकलेगा। ये थोड़ा टाइट है, ये थोड़ा क्या बहुत ज़्यादा टाइट है। ये भाई इसका जो स्टिकर रैप है वो यहाँ से हट गया। यहाँ से हम इसको पुश करेंगे और ऐसे इस बॉक्स के अंदर से यहाँ पे भाई Flip 3 लिखा हुआ है ऑलरेडी। तो ये इसका कुछ बॉक्स है। यहाँ पे लिखा हुआ उन्होंने Flip 3 स्टेल्थ एडिशन यानी SE पोर्टेबल ब्लूटूथ स्पीकर है। और यहाँ पे इन्होंने इसका प्राइस मेंशन करके रखा हुआ है हरमन की तरफ से। भाई हरमन के जो भी प्रोडक्ट होते हैं सबसे बेस्ट क्वालिटी के माने जाते हैं वो। तो यहाँ पे इसका QR कोड है, जो बाकी डिटेल्स हैं उसके अंदर यहाँ पे मेंशन की होती हैं। तो यहाँ पे इन्होंने प्राइस मेंशन कर रखा है 7,999, बट मेरे को ये 555 कुछ 555 के कुछ आसपास पड़ा मेरे को ये, यानी 5,500 के आसपास। तो ज़्यादा कुछ नहीं था। यहाँ पे इन्होंने बैटरी बैकअप जो मेंशन कर रखा है वो 10 आवर्स यानी 10 आवर्स का कुछ 10 घंटे का प्लेबैक है। IPX7 की वाटर प्रूफ रेटिंग है। और भाई इसके अंदर जो ब्लूटूथ है और कुछ नहीं है, ना ही आप इसके अंदर USB यूज़ कर सकते हो, ना ही और कुछ भी। तो बॉक्स को हम साइड में रखते हैं एक बार। ये हमारा हो गया भाई स्पीकर। तो स्पीकर को ऐसे कुछ ऐसे इन्होंने पैकेजिंग दी हुई है। और इसके साथ में आपको जो है एक केबल मिलती है, माइक्रो USB पोर्ट, USB Type-C यहाँ पे आपको नहीं मिलेगी। तो भाई ये इसका बॉक्स है। बाकी बॉक्स की जो क्वालिटी है वो काफ़ी बेटर है मेरे को लगी। और भाई ये हमारा यहाँ पे आ गया स्पीकर। तो भाई ये कुछ इसका ब्लूटूथ स्पीकर है JBL का Flip 3। और ये इसके बेस रेडिएटर ये 16 वोट में है। 8 वोट के 2 यहाँ पे जो स्पीकर लगे हुए हैं यहाँ पे। और जो साइड में है ये इसके हो गए रेडिएटर, जिससे बेस जो है काफ़ी अच्छा फील करवाता हो। जब आप म्यूज़िक सुनते हो तो भाई वास्तव में यानी रियली में आप बोल सकते हो कि काफ़ी अच्छी ज़्यादा फीलिंग आती है। और यहाँ पे इसके बटन्स हैं, तो ये ब्लूटूथ का, ये माइनस का, ये प्लस का, यानी ये वॉल्यूम डाउन का, ये वॉल्यूम अप का, और ये प्ले पॉज का। उसके साथ में यहाँ पे जो है आपको ऑन ऑफ स्विच मिलेगा। तो भाई ये टच वाला नहीं है, ये डायरेक्टली आपको प्रेस करना पड़ेगा। और यहाँ पे जो अगर आपको दिख रहा है ये LED लाइट्स, ये मेंशन करती हैं इसकी बैटरी को। तो भाई कंपनी क्लेम कर रही है कि 10 आवर्स का बैटरी बैकअप है, बट कम से कम 7 to 8 आवर्स का ये बैटरी बैकअप दे देता है, क्योंकि मेरे फ्रेंड्स भी इसको यूज़ करते हैं। तो भाई उसके अकॉर्डिंग मैंने आपको बताया है। और ये यहाँ पे इन्होंने ऐसे ग्रिप के लिए, यानी आप इसको ऐसे अपने हाथ में पकड़ सकते हो। और यहाँ पे इसका जो है आई कंपार्टमेंट है, यहाँ पे ऑक्स है, यहाँ पे चार्जिंग है। तो भाई इसको हम रिमूव करके आपको दिखा देते हैं। काफ़ी टाइट है। तो यहाँ पे आपको चार्जिंग का और ऑक्स का जो आपको कनेक्शन है यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो ये था भाई कुछ इसका फीडबैक या रिव्यू। अभी हम इसकी करते हैं वॉइस टेस्टिंग। तो सबसे पहले हम इसको करते हैं ऑन। तो भाई ये हमारा ऑन हो चुका है। तो अभी ब्लूटूथ के साथ पेयर करेंगे। अभी मेरे पास ये भाई सैमसंग का छोटा वाला फ़ोन है, तो इसी से डायरेक्टली मेरे को यहाँ पे येस पे ओके करना है। और ये जो है ब्लूटूथ से कनेक्टेड हो चुका है। अभी मेरे पास NCS म्यूज़िक नहीं है, तो मैं डायरेक्टली आपको कोई पंजाबी या हरियाणवी सॉन्ग प्ले करके इसके अंदर आपको दिखा देता हूँ। तो भाई इसके अंदर हम पंजाबी सॉन्ग यूज़ करेंगे।
बाकी अगर मैं ये सॉन्ग यूज़ करूँगा तो मेरे को क्लेम तो आएगा, बट कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि रियल वॉइस का आपको जो नेचुरल सॉन्ग सुनते हो या नॉर्मल सॉन्ग हो गए उनमें पता लगेगा, एनसीएस में आपको साउंड क्वालिटी का पता नहीं लगेगा। तो मैं यहाँ पे सॉन्ग प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। तो ये कुछ साउंड इसकी काफ़ी बेटर है, मतलब वो अपने ईयर्स को काफ़ी फील कर रहा है। भी बोलो इसको प्रेस अद्धी रात अख लाउण नहीं देंदे, दो बोल बुलां चों बोले। परख लैण दे अजे अल्लड़ दा नरम जिहा दिल डोले दे। अद्धी रात अख लाउण नहीं देंदे, दो बोल बुलां चों बोले दे। चढ़दी उमरे विच ख्यालां, चढ़दी उमरे विच ख्यालां जिंद खोई खोई ना कर मुलाकात दियां जड़ियां वे गल अजे होई होई आ। चन्न चांदनी रात वे तारा कोई कोई आ, ना कर मुलाकात दियां जड़ियां वे गल अजे होई होई आ। ना कर मुलाकात दियां जड़ियां वे गल अजे होई होई आ। वे एक उम्र कच्ची। तो भाई ये इसकी साउंड क्वालिटी और मेरे को काफ़ी अच्छा ही लगी। अगर आप भाई आपको इसको फ्लिप 3 को परचेज करना चाहते हो तो भाई नो डाउट बेस्ट क्वालिटी का है, काफ़ी अच्छी बॉडी के साथ। ये फैब्रिक मटेरियल यहाँ पे काफ़ी अच्छी फिनिशिंग के साथ बनाया गया है, और जो ये फुली बॉडी है ये आपकी प्लास्टिक की हो जाएगी, और यहाँ पे एलईडी लाइट्स ब्लिंकिंग कर रही हैं, यानी शो कर रही हैं आपको। तो भाई काफ़ी ज़्यादा बेटर क्वालिटी का है ये, और ये इसके बेस रेडिएटर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बेस है। अगर आपको इसको 80% की वॉल्यूम में सुनते हो तो बेस भाई काफ़ी हद तक बेटर हो जाएगा, लेकिन आप 100 कर देते हो तो बेस मेंटेन रहेगा, लेकिन वॉल्यूम जो है इसकी काफ़ी हद तक ज़्यादा बढ़ जाएगी। और भाई वॉइस क्या वॉइस है, कमाल की वॉइस है। आपको अगर आप इसको सुनोगे तो आपको आपकी जो ईयर्स है उनको काफ़ी अच्छा फील होगा। तो ज़रूर आप इसे परचेज़ कीजिए, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाल रखा है। और भाई JBL के फ्लिप 3 के जो भी मेरे से वीडियो बनेंगे मैं आपको वीडियो बना के प्रोवाइड करूँगा, चाहे वो हरियाणवी सॉन्ग पे हो या फिर कोई भी पंजाबी सॉन्ग पे। आपको कम से कम 10 से 20 वीडियो मैं आपको बना के दिखाऊंगा, और कैसा इसका बेस रहता है, कैसी इसकी वॉल्यूम का फीडबैक रहता है, वो सब कुछ आपको उस वीडियो के अंदर जो है मिल जाएगा। वहाँ पे ज़्यादातर तो मैं हाई क्वालिटी का माइक का यूज़ करूँगा ताकि आपको ओरिजिनल वॉइस ज़्यादा सुने। तो भाई आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बता सकते हो कि मेरे को कौन सा सॉन्ग प्ले करके आपको इसके अंदर दिखाना है। तो भाई आई होप आपको जो मेरा इसका अनबॉक्सिंग रिव्यू है काफ़ी हद तक अच्छा ही लगा हुआ। अगर कुछ गलती हुई तो सॉरी भाई साहब। तो भाई ये अगली वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और पास में जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए, ताकि JBL फ्लिप 3 स्पीकर से रिलेटेड या और कोई भी किसी भी टाइप के अनबॉक्सिंग में आपके लिए लेके आऊँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सो फ्रेंड अगली वीडियो में जल्दी ही मिलते हैं, तब तक के लिए थैंक यू एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।